हेलो गाइस एंड वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल मोबाइल हेल्पर। आज के वीडियो में बात करने वाले वीवो Y28 5G के फ़ोन में वॉल्यूम बढ़ाना चाहते हो तो कैसे बढ़ाओगे। इस वीडियो में आपको हम लाइव प्रूफ बताएंगे। अगर आप में वॉल्यूम कम आ रहा है तो सेटिंग करके बताएंगे और चेक करके कंप्लीट जानकारी बताएंगे। अगर हमारा वीडियो यूजफुल लगे तो लाइक कीजिए। सेटिंग को फटाफट ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस होगा। ऊपर की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ वॉल्यूम का ऑप्शन देखने को मिलेगा, साउंड एंड वॉल्यूम का। इस पर क्लिक कर देना। इस पर जैसे क्लिक करोगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस होगा। यहाँ पे 4 प्रकार का वॉल्यूम देखना चाहिए। अलार्म का है, जो भी आपका नोटिफिकेशन, कोई भी वॉल्यूम बढ़ाना चाहते हो तो बढ़ा सकते हो। नीचे वाला ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके यहाँ से ऑन कर देना है। इसको ऑन करने में ऊपर की तरफ करोगे तो 100% वॉल्यूम बढ़ेगा। अगर ये बंद रहेगा तो, अगर गाइस इसको ऑन करके करोगे तो ये और ज़्यादा वॉल्यूम बढ़ेगा। मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ से ऑन के दिए 130% यहाँ पे देख सकते हैं वॉल्यूम बढ़ जाएगा। इसी प्रकार से अपने फ़ोन में वॉल्यूम प्रॉब्लम सोल्व कर पाओगे। अगर यहाँ से भी बढ़ा सकते हो और घटा सकते हो। अगर हमारी वीडियो यूजफुल लगे तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।